من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي زدنا علما اللهم فقهنا في الدين اللهم انا نسالك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما اللهم انا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها ربي يسر ولا تسر وتمم بالخير اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته میں آپ سب کا فعل قرآن کے ڈے 119 میں استقبال کرتی ہوں تو چلیے ہم لوگ کا سورہ صافات جو ہے ہم لوگوں کا کل کمپلیٹ ہوا اور ہم لوگ انشاءاللہ آج سورہ صاد ہم لوگ انشاءاللہ سٹارٹ کریں گے اچھا تو کل ہم لوگ سورہ الصافات ہم کل لیے اور جیسے میں کل بتائی تھی کہ ہم لوگ اس میں تھوڑا سا ایک ریویژن دیکھ لیں گے ہم لوگ انشاءاللہ تو سورہ صافات میں کتنے انبیاء اکرام کا ذکر آیا ہے بتا سکتے ہیں آپ لوگ ویری گڈ انبیاء اکرام کا ذکر آیا ہے ٹھیک ہے اچھا تو اس کے اندر جو ہے نوح علیہ السلام کا ابراہیم علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام ہارون علیہ السلام الیاس اور علیہ السلام لوط علیہ السلام اور یونس علیہ السلام کا ذکر آیا رائٹ تو اس کے اندر میں جب آیتوں پر غور کرتی تھی تو اس میں جو ہر ایک نبیوں کے ساتھ جو خاص بات کے ساتھ جو نبیوں کا قصہ جوڑا گیا ہے وہ قابل غور ہے قابل توجہ ہے کہ جیسا نوح علیہ السلام ہے تو نوح علیہ السلام کا کافی واقعہ ہم اس سے پہلے قرآن کے اندر دیکھ چکے ہیں پر نوح علیہ السلام کا جب یہاں پر ذکر کیا جا رہا ہے یہ والے سورے میں جب ذکر کیا جا رہا ہے تو ان کے بارے میں جو ہے یہ بتایا جا رہا ہے کہ انہوں نے دعا کی ٹھیک ہے انہوں نے دعا کی اور اللہ تعالیٰ جو ہے بہت ہی اچھے سے جو ہے دعاؤں کو سننے والے ہیں ٹھیک ہے اور پھر ساتھ میں جو ہے ان کی ذریت کا اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا ہے تو اب یہاں پر نوح علیہ السلام کے صرف نوح علیہ السلام کے جو واقعے سے ہم کو سمجھ میں آتی ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ سے ایون جو انبیاء اکرام ہیں اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع ہوتے تھے اور اللہ تعالیٰ نے آپ کی جو ہے دعا اللہ تعالیٰ نے آپ کی دعا قبول کی اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بھی بہت بڑی جو ہے تسلی تھی کہ آپ اگر دین کی راہ میں جیسا نوح علیہ السلام جد و جہد کوشش اور محنت کر رہے تھے 950 سال مسلسل انہوں نے دین کی جو ہے دعوت کی تبلیغ کی اس کے بعد انہوں نے دعا کی تو پہلی چیز کہ ان کی دعا رد نہیں ہوئی ان کی دعا قبول کی گئی پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک انڈائریکٹلی ایک میسیج ہے کہ دیکھو کہ نوح علیہ السلام نے دعا کی پر اس کے پیچھے یہ سوچو کہ نوح علیہ السلام نے کب دعا کی 950 سال انہوں نے دعوت دینے کے بعد انہوں نے دعا کی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو مضبوط رہنا ہے آپ کو جو ہے اتنا جلدی جو ہے کمزور نہیں پڑ جانے کا ہے آپ کو بھی اسی طریقے سے نوح علیہ السلام آپ کے لیے بیسٹ رول ماڈل ہے آپ کے لیے بیسٹ ایگزامپل ہے آپ کو ان کی طرح مضبوط رہنا ہے آپ کو کنٹینیوسلی دعوت دینا ہے آپ کو جو ہے مایوس نہیں ہونے کا ہے ہمت نہیں ہارنے کا ہے بلکہ مسلسل جو ہے آپ کام کرتے رہیں گے اس کے بعد اگر آپ دعا کریں گے اگر آپ دعا کریں گے تو ڈیفینیٹلی آپ کی دعا قبول کی جائے گی جیسا نوح علیہ السلام کی جو ہے دعا اللہ تعالیٰ نے قبول فرمائی کس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے ان کو جو ہے کرب عظیم سے اللہ تعالیٰ نے ان کو اور ان کے اہل کو نجات دی تو ڈیفینیٹلی آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کو بھی جو ہے اسی طریقے سے جو ہے نجات ملے گی اور آپ کا بھی نام جو ہے ہمیشہ باقی رہے گا جیسا مرسلین کا باقی رہا دیکھیے کہ یہ چیز کنٹینیوسلی ہر نبی کے ساتھ آئی نا یہ بات کہ ان کا نام جو ہے ذکر خیر اللہ تعالیٰ نے باقی رکھا تو اللہ تعالیٰ بتا رہے کہ اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا ذکر خیر ہم باقی رکھیں گے اور یہ جو مجرم ہیں یہ جو مشرکین ہیں ان لوگوں کا نام جو ہے مٹ جائے گا جس طریقے سے جو ہے اتنے پاورفل جو قوم عاد اور ثمود تھے یا نو یا پھر جو ہے فرعون تھے کس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے ان کو مٹا دیا یا نوح علیہ السلام کی جو قوم تھی اللہ تعالیٰ نے ان کو مٹا دیا اور اس میں ہمارے لیے بھی تسلی ہے کہ ہم کو مسلسل نوح علیہ السلام کی طرح جد و جہد اور کوشش کرنے کا ہے دین کا کام کرتے رہنے کا ہے مایوس نہیں ہونے کا ہے ہمت نہیں ہارنے کا ہے اور
फिर जब हम दीन के राह में फिर दुआ भी करेंगे तो डेफिनेटली हमारी दुआ कबूल की जाएगी, क्योंकि अल्लाह ताला फनिअमल मुजीबून, अल्लाह ताला ने हमको यहाँ पर बता दिया, तसल्ली दे दी कि अल्लाह ताला जो है मुजीबून है, अल्लाह ताला दुआओं को सुनने वाले हैं। पर डेफिनेटली एफर्ट्स हमारी तरफ से लगना है, हमारी तरफ से मेहनत और कोशिश करना है, हम उसके काबिल बनना है कि अल्लाह ताला हमारे लिए फिर मुजीबून बन जाए, अल्लाह ताला हमारी दुआओं को फिर जो है सुनने वाले जो है बन जाए। फिर उसके बाद फिर देखेंगे अपन इब्राहिम अलैहिस्सलाम का जिक्र हुआ, तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम के जिक्र के साथ अगर आप लोगों के सामने कुरान है तो आयत है आप लोग बता दें, आयत नंबर 84 की तरफ मैं आप लोगों की तवज्जो दिलाना चाह रही हूँ कि उसमें इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बारे में क्या बताए कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम जो है कल्बे सलीम लेकर, कल्बे सलीम जो है इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जो सिफत बताई गई कि वो जो है अपने रब के सामने जो है कल्बे सलीम लेकर आए थे। तो अब कल्बे सलीम का मुराद जैसा हम लोग देखें कि जो है शिर्क से पाक है, अपने आप को बिल्कुल भी सरेंडर और सबमिट करे हुए अल्लाह ताला के सामने, ना के अपने फोर फादर्स के सामने। तो अब यहाँ पर इब्राहिम अलैहिस्सलाम की स्टोरी से एक डिफरेंट जो है एस्पेक्ट हमको मिलता है। जैसा हम जो है अगर हम गौर करेंगे तो जो नबी करीम नबियों के जो वाकियात होते हैं, जैसा सूरह आराफ में गुजरा और पहले के जो सूरह में गुजरा कि जैसा तौहीद की वो दावत दे रहे, तो हर किसी की दावत तौहीद थी, हर किसी की दावत तौहीद थी, राइट। तो एक जो है तमाम अंबिया इकराम के जो है यानी के खिस्से से एक कॉमन मैसेज मिल रहा, ठीक है। अब यहाँ पर जो है हर एक अंबिया इकराम के खिस्से से हमको डिफरेंट मैसेज मिल रहा। तो पहला मैसेज इब्राहिम अलैहिस्सलाम के उसमें क्या था कि वो कल्बे सलीम लेकर आए थे और फिर उन्होंने अपने बाप दादा को उन्होंने फॉलो नहीं किया था, ये इससे बहुत बड़ा सबक हमें को मिल रहा। और फिर किस तरीके से उन्हें ओपन दावत करे, उन्हें डरे नहीं, और फिर किस तरीके से जो बातिल माबूद थे उनसे जो नफरत का उन्होंने फिर इजहार किया, यानी कि ये नहीं कि सिर्फ जो है डर के दिलों में रखकर नहीं, बल्कि दावत दिए उसमें हिम्मत से दिए, बगैर निडर तरीके से दिए, और फिर अपनी नफरत का उसके अंदर जो है इजहार किया, जान की कुर्बानी जो है उन्होंने अपनी लगाई, और फिर नेक सवाले बेटे की उनको फिक्र थी, यानी कि अपने मेरे बाद मेरी जो लेगेसी है उसको कौन फॉलो करेगा, यानी कि नबी अल्लाह ताला का जो दावत का जो काम मेरे ऊपर है मेरे बाद कौन करेगा उसको इब्राहिम अलैहिस्सलाम को ये फिक्र थी, जिसकी वजह से उन्होंने दुआ मांगी, जैसा ज़करिया अलैहिस्सलाम के बारे में भी हम देखते हैं। तो उन्होंने दुआ मांगी नेक सौले बेटे की जो है उन्होंने दुआ मांगी, सौले का वर्ड इजाफा जो हो रहा है वो इंडिकेट कर रहा कि उनको जो है एक औलाद अपने ताकत के लिए नहीं चाहिए था, उनको औलाद जो है उनकी खिदमत के लिए नहीं चाहिए था। अगर वैसा होता तो फिर उन्होंने बोलते कि अल्लाह ताला खिदमत गुजार जो है बेटा अता कर, सौले में तो डेफिनेटली वो सारी चीजें भी आ जाएंगी, पर सौले का मेन जो मतलब था वो ये था कि अल्लाह ताला जो नेकोकार हो, जो इबादत गुजार हो, जो मेरा काम फिर जो है आगे बढ़ाए। तो उनको अपने जो है बेटे की उनको फिक्र थी, और फिर अल्लाह ताला ने जो है किस तरीके से फिर उनके बेटे की भी कुर्बानी देने के लिए तैयार हो गए, महबूब तरीन चीज यानी कि जान भी जो है सबसे कुर्बानी करना बहुत मुश्किल होता है, पर सबसे महबूब तरीन चीज जो औलाद, आंखों की ठंडक, अपने जिगर का टुकड़ा, हमारे जो है यानी कि हमारी जिंदगी होती है औलाद, उसको कुर्बान करने के लिए तैयार हो गए। तो अल्लाह ताला ने किस तरीके से फिर उनको जो है उनका नाम जो है बाकी रखा ईद उल अधा के शक्ल में, और फिर अल्लाह ताला ने उनको किस तरीके से अजर अता किया इसहाक अलैहिस्सलाम की शक्ल में। तो हमारे लिए जो है इतना बड़ा सबक है कि हमको अंधी तकलीद नहीं करना है, फोर फादर्स को फॉलो नहीं करने का है, हमको जो है अल्लाह ताला की राह में कुर्बानी करने के लिए, अपनी जान और माल की कुर्बानी के लिए हम जो है हमेशा तैयार रहना है, प्रिपेयर्ड रहना है, मेंटली अपने आप को प्रिपेयर जो है करना है कि अगर कभी जो है इस तरीके का मौका आया तो मैं उसके लिए तैयार हूँ। आप और मैं अगर सोच के देखेंगे तो क्या हम वाकई में तैयार हैं, क्या हम अपनी जान की कुर्बानी करने के लिए हम इतने अपने आप को मजबूत बनाए हुए हैं कि हम जान की कुर्बानी के लिए भी तैयार है। देखिए कि रोंगटे खड़े हो जाते ना कभी इस तरीके की कोई बात भी अगर हम सोचेंगे तो हमारे रोंगटे खड़े हो जाते, पर यहाँ पर हमको अगर दीन के मामले में अगर कुर्बानी का मौका आया तो हमको इसके लिए तैयार हो जाना है। और साथ में जान और माल और औलाद तो बहुत बड़ी बात है, छोटी छोटी कुर्बानियां, छोटी छोटी, कम से कम इब्राहिम अलैहिस्सलाम के ये जो वाकया जो हम लोगों ने सूरह अस्सफात में पढ़ा, इतना तो कम से कम हम सीख लें कि अल्लाह ताला के राह में छोटी सी कुर्बानी, नींद की कुर्बानी,
वक्त की कुर्बानी, ठीक है, अपने से जो है ज्यादा किसी को देने वाली जो है कुर्बानी, अपनी खुशी से ज्यादा किसी और की खुशी का जो है कुर्बानी, अपने से ज्यादा जो है किसी और की कंफर्ट की जो है कुर्बानी, ठीक है। तो ये चीज जो है कम से कम इतना तो हम जो है ये वाक्य से सीख ले, अल्लाह ताला हमको सिखा दे। और फिर क्या है कि बातिल के आगे डट कर खड़े रहना है और शिर्क की नफरत अपने दिल में रखने का है और उसका इजहार हिकमत के तरीके से जैसा भी हम कर सकते, तौहीद की दावत और शिर्क की नफी जो है मुसलसल करते रहना, ये इब्राहिम अलैहिस्सलाम का उस्वा है, ये इब्राहिम अलैहिस्सलाम का तरीका है। हम भी अपने अतराफ के माहौल में कई जो है शिर्क की चीजें हम लोग देखते हैं, पर क्या हम उसको कभी जो है हाथ से रोकते हैं, कभी जबान से हम उसको रोकने की कोशिश करते हैं? भाई उनका आमाल है, उनकी मर्जी है, वो कर रहे तो अब हम क्या कर सकते, ठीक है। हम बेबस है, हम क्या करते हैं इजहार कि हम जो है बेबस है। पर जब रहती है बात दुनिया की तो आना जाना भी लगा रहता है, मोहब्बतें भी लगी रहती है, रिश्तेदारियां भी निभाई जाती हैं और तोहफे तहाइफ भी जो है दिए जाते हैं, दावतें भी होती है, हर चीज की जो है यानी कि मशवरे भी दिए जाते हैं, तारीफ भी होती है। अगर उनके चेहरे पर जो है कोई धब्बा आ गया तो हम जो है फिक्रमंद भी हो जाते हैं, उसको दूर करने की कोशिश भी करते हैं। और इतना बड़ा अकीदे का जो है उनके आमाल में इतना बड़ा फर्क कि जिसकी वजह से जो है उन्होंने जहन्नुम में जा सकते, पर हम जो है ये सोचते हैं कि भाई वो उनकी पर्सनल चॉइस है, उनका पर्सनल मैटर है, हम कैसा बोल सकते हैं, हम कैसा रोक सकते हैं। तो देखिए कि यहाँ पर जहां पर हम अपने आप को फोर फादर्स की जो है तकलीद नहीं कर रहे, बाप दादा की अंधी तकलीद नहीं कर रहे, उन्होंने जो काम करते थे वो बगैर सोचे समझे नहीं कर रहे, जैसा जो है कई लोगों ने सवाल भी किया कि भाई फिर ठीक है ये कुरान का बख्शना कैसा है, फिर उसके बाद जो है ये हम जो है ये फलां चीज करते थे फिर ये कैसा है। तो यानी कि कम से कम अल्हम्दुलिल्लाह मेरे को इस बात की खुशी है कि हम लोग कम से कम सोच रहे और अपने जो है आमाल पर गौर कर रहे और अपने जो डेली जो रूटीन है उसमें गौर कर रहे कि ये चीज जो है मैं जो कर रही हूँ ये कुरान के मुताबिक है, ये हदीस के मुताबिक है, अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये जो है डिफरेंस हमारे अंदर आ रहा और हम इसको जो है फॉलो भी कर रहे हैं, अल्लाह का शुक्र है। पर हम साथ में जो है इब्राहिम अलैहिस्सलाम की तरह जो है खुद अमल करके बैठ नहीं गए ना, इब्राहिम अलैहिस्सलाम रोकने वाले थे। तो अपन जो है ये हिम्मत रखना है कि हम जो है फैमिली को फेस करना, हम सोसाइटी को फेस करना, पावरफुल जिस तरीके से बादशाह इब्राहिम अलैहिस्सलाम के जमाने का जो नमरूद बादशाह था उन्होंने उस उनको भी जो है फेस किया और मुखालिफत की, राइट। उनको जो है फिर नमरूद ने ही तो हुक्म लगाया ना कि आग का लाउत जो है तैयार किया जाए इब्राहिम अलैहिस्सलाम को, तो सबके सामने डट कर खड़े रहे, ना फैमिली से जो है डरे, ना सोसाइटी से डरे, ना फैमिली के खो जाने का गम था, और फिर जो है इतना पावरफुल जो नमरूद था उसके सामने भी जो है डट कर मुकाबला करे। तो हम कम से कम ये हिम्मत करें, कम से कम ये हिम्मत करें कि हम अपनी फैमिली की जो है इसलाह करने वाले बन जाए, अपनी सोसाइटी, अपने पड़ोसी, अपने दोस्त और अकारीब जो हमारे दिलों के बहुत करीब है, जिसको जो है हम जो है मोहब्बत करते हैं, हम चाहते हैं कम से कम हम उनकी इसलाह के बारे में तो फिक्र करें या सोचें। तो ये हमको जो है इब्राहिम अलैहिस्सलाम से जो है खूबसूरत और प्यारा सबक मिलता है। फिर मूसा अलैहिस्सलाम और हारून अलैहिस्सलाम, उसमें जो है जो खास बात जो अल्लाह ताला ने मेंशन की, मनन्ना, ठीक है, हमने एहसान किया, हमने उनको नबूवत अता की, हमने उनको जो है फिरौन से नजात दी, तौरात अता की जो उनके लिए हिदायत और सिरात मुस्तकीम पर चलने का जरिया था, और उनका नाम जो है बाकी रखा। तो अब यहाँ पर जो है अल्लाह, जहाँ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और साहबा के लिए जो है पैगाम था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी बताया जा रहा है कि तुम भी अपने एहसानात पर गौर करो, कदर करो ये नबूवत की जो अल्लाह ताला ने तुमको अता फरमाई है, और ये जो कुरान है ये बहुत बड़ी ग्रेट ब्लेसिंग है तुम्हारे लिए, जो तुम्हारे लिए और तुम्हारे जो है उम्मत के लिए हिदायत का जरिया है। और फिर जो है अल्लाह ताला बता रहे कि कितनी भी बड़ी ताकत रहो अल्लाह ताला के सामने, यानी कि फिरौन के जैसी ताकत, तो अल्लाह ताला बता रहे कि फिरौन के जैसी कितनी भी बड़ी ताकतें रहो तुम्हारे जमानों की, वो अल्लाह ताला के सामने कुछ भी नहीं है। बस तुम्हारा काम क्या है, जैसा मूसा और हारून अलैहिस्सलाम जो है बहुत ही निडर तरीके से फिरौन के पास, जो हम इसे पहले पढ़े थे ना सूरह तौहा में, हम लोग जो है इसके बारे में मूसा अलैहिस्सलाम का बहुत डिटेल वाक्य हम लोगों ने देखा था कि सूरह शूरा में भी जो है गालिबन गुजरा था। तो किस तरीके से वो डट कर खड़े रहे, कैसा उनका मुकाबला करे अकेले तन्हे तन्हा, यानी कि
मूसा अलैहिस्सलाम और हारून दो ही है, कोई फौज नहीं है, कोई मिलिट्री नहीं है, कोई उनका जो है बैकिंग सपोर्ट नहीं है, पर उनको ये मालूम था कि अल्लाह ताला उनको देख रहा है, अल्लाह ताला उनको वॉच कर रहा है, अल्लाह ताला उनकी बातों को सुन रहा है, बहुत अल्लाह ताला करीब है और अल्लाह ताला का प्रोटेक्शन उनके साथ है। तो ये हमारी हमको भी देखना है कि अल्लाह ताला के एहसानात हमारे ऊपर क्या है। अब आप बताइए, आप और मैं गौर करें कि हमारे ऊपर क्या एहसान है अल्लाह ताला का, हमारे ऊपर अल्लाह ताला का ये एहसान है कि अल्लाह ताला ने हमको कुरान से छोड़ा। आज आज हम जो है आप और मैं बैठकर कुरान को पढ़ रहे, कुरान को सुन रहे, कुरान को सीख रहे और सिखा रहे, ये क्या अल्लाह ताला का बहुत बड़ा एहसान नहीं है हमारे ऊपर? फिल वक्त के हम जो है हमको इस काबिल बनाए अल्लाह ताला। एक तो जो है ठीक है, अल्लाह ताला ने हमको मुसलमान बनाया, अल्लाह ताला ने हमको बहुत सारी इतने एहसान है कि अल्लाह ताला जैसा खुद कुरान में फरमाते हैं कि अल्लाह ताला के एहसान इंसान गिन नहीं सकता, पर उसमें भी जो है अल्लाह ताला हमको जो है मुसलमान बनाया और फिर हमको इस तरीके की हिदायत दी कि हम कुरान को जो है आज पढ़ रहे और पढ़ा रहे। आप देखिए कि कई ऐसे लोग होते, खैर अल्लाह जिसको ईमान ही नहीं नसीब होता, ठीक है चलो मुसलमान हो गए, पर मुसलमान हो जाना भी तो बड़ी बात नहीं है ना, मुसलमान हो जाना भी तो बहुत बड़ी नेमत है, नो डाउट, ठीक है बहुत बड़ी नेमत है, पर वो हो जाना भी, कई ऐसे मुसलमान है जो शिर्क में मुलव्वज़ है, कई ऐसे मुसलमान है जो गलत कामों में, सूद में, अल्लाह ताला की नाफरमानी में जिंदगी गुजारे, इनफैक्ट मुसलमान नाम से है और अल्लाह ताला को पहचानते भी नहीं, अल्लाह ताला का जो है तारुफ भी जो है उनके नजदीक नहीं। पर हम ऐसे मुसलमान हैं जिसको अल्लाह ताला ने ये तौफीक अता फरमाई है कि हम कुरान को आज पढ़ रहे, सीख रहे, उसको जो है अपने अंदर जो है उसको अमल करने की जो है कोशिश करे, अपनी इस्लाह करने की कोशिश करे, ये भी अल्लाह ताला का बहुत बड़ा एहसान है और मुसलसल अल्लाह ताला का एहसान आता है। तो हमको इसकी क्या करना है, कदर करने का है, और फिर साथ में जो है ये क्या मूसा और हारून अलैहिस्सलाम से जो सीख है कि कितना भी बड़ा पावर रहो फिरौन के जैसा, हमको जो है उनके सामने डरना नहीं है, हमको अपना जो दीन के ऊपर जो काम है, हमारी जो रेस्पॉन्सिबिलिटी है, हमारी जो जिम्मेदारी है, हमारा दीन का जो है या तो अमल करना है या तो जो है प्रचार करना है, ये दोनों भी चीजों को जो है हमको डरना नहीं है। डेफिनेटली हिकमत के बगैर तो कोई काम नहीं करना है, पर डरना भी नहीं है। अब जैसा अक्सर लोग जो है, जैसा फॉर एग्जाम्पल हम जो है कोई पार्क में चले गए और वहां पर जो है नमाज का वक्त हो गया, तो हम जो है चारों तरफ लोगों को देखते हैं, अगर ज्यादा जो है हमको दिख रहे कि माहौल ऐसा नहीं है जहाँ पर यानी कि गैर मुसलमान नजर आ रहे, तो हम जो है डरना शुरू कर देते, पता नहीं लोग क्या कहेंगे, पता नहीं मैं जो है यहाँ पर नमाज पढ़ना मेरा मुनासिब है या नहीं। जैसा बाज जो है ऐसे कंट्रीज है जहाँ पर हिजाब करना मुश्किल है, तो वहां पर देखिए कि हम अपने मैक्सिमम एफर्ट्स क्या लगा सकते और किस तरीके से जो हम अपने दीन के ऊपर अमल कर सकते और उसका जो है पैगाम किस तरीके से दूसरों तक पहुंचा सकते, ये काम में फिर हमारे को जो है पीछे नहीं हटना है। जब अल्लाह ताला ने हमारे को इतनी बड़ी जो है एहसान दिया कि हमको मुसलमान बनाया, हमको अल्लाह ताला ने कुरान की इतनी बड़ी दौलत से अल्लाह ताला ने हमको नवाजा, जैसे मूसा और हारून अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने तौरात नवाजा था जो सिराते मुस्तकीम का जरिया था, तो हमको भी कुरान अल्लाह ताला ने अता किया जो हमारे लिए हिदायत का जरिया है, सिरात मुस्तकीम का जरिया है। तो ये इतनी बड़ी हिदायत की किताब हम लेकर जो है बैठ जाएंगे और दूसरों को नहीं पहुंचाएंगे, दूसरों को नहीं बताएंगे, तो यहाँ पर हमको अपनी इस्तेदात में, क्योंकि बीइंग जो है निस्वानियत का भी जो है तकाजा है, औरत है हम, हमारी एक लिमिटेशंस होते हैं, तो डेफिनेटली अपनी औरत की लिमिटेशंस में रहकर हम कुरान पर और दीन ये जो एहसानात अल्लाह ताला ने जो दिया है उसको अमल से जितना हम जाहिर कर सकते वो करने की हमको कोशिश करना है। तो ये हमारा लेसन था मूसा अलैहिस्सलाम और हारून अलैहिस्सलाम के वाक्य से। फिर उसके बाद जो है इलियास अलैहिस्सलाम का जिक्र आया, ठीक है वहां पर जो है इलियास अलैहिस्सलाम के बारे में आया कि भाई बेशक वो जो है मुरसलीन में से है, और फिर अल्लाह ताला बताए कि जो शिर्क जो था, जो बाल की जो पूजा थी उससे जो दुआएं करते थे, हालांकि जो है बनी इसराइल में से थे, प्रॉफिट्स के जो है फॉलोवर्स में से थे, ठीक है बनी इसराइल यानी कि मूसा अलैहिस्सलाम के कौम थे, पर किस तरीके से उनको जो है असर हुआ उनके माहौल का, ठीक है और फिर किस तरीके से जो है उन्होंने उसको इतनी मजबूती से पकड़ लिया, ऐसा फॉलो करने लगे कि सारी अपनी जो ओरिजिनलिटी है, सारी अपनी जो तालीमात है उसी को भुला दिया, यानी कि बनी इसराइल जो थे ऐसी जो है उनको असर हुआ अपने माहौल का कि सारी अपनी ओरिजिनलिटी भुला दिए। तो अब देखिए कि यहाँ पर हमारे लिए बहुत बड़ा सबक है कि देखिए जिस तरीके से इलियास अलैहिस्सलाम जो कौम पर गए थे, जो बनी इसराइल की तरफ गए थे, हम भी जो है आज एक नबी की उम्मत है, हम भी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला की करोड़ों सलामती और दुरूद उनके ऊपर नाजिल हो और तमाम मुरसलीन पर नाजिल हो कि हम भी जो है उनकी उम्मत है, उनसे मोहब्बत करने वाले, उनको फॉलो करने वाले, उनकी तालीमात आज हमारे पास मौजूद है,
पर अगर हम उनकी तालीमात को छोड़कर माहौल का असर ले लिए और फिर अपने जो है शिर्क में पड़ गए, और आज देखिए अफसोस की बात कि हाल है ही ऐसा कि 80% हमारी जो मुसलमान जो यानी कि उम्मत है, वो 80% उम्मत 80% ऑफ जो है हमारी उम्मत जो है शिर्क में मुब्तला है, और शिर्क और बिदात की चीजों को ऐसा सख्ती से फॉलो कर रहे हैं जैसा गोया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी जबान से अपने अमल से वो चीज का हुक्म दे दे के चले गए, या फिर अभी फिल वक्त जो है नौजबिल्ला आकर जो है उसका हुक्म देकर ताकीद देकर चले गए, ऐसा उसको मजबूती से पकड़े हुए। और उसके ऊपर अगर जो है कोई जबान खोले जैसा इलियास अलैहिस्सलाम ने जबान खोली थी, तो पूरी उम्मत उसके खिलाफ पूरे तलवारें निकलने जो है बाकी है कि बस एक दूसरे के ऊपर जो है यानी कि इतनी तनकीदें और लड़ाई और झगड़ा। और खैर इंडिया का तो अलग आलम है, पर पाकिस्तान में देखें तो ये जो है हाल ऐसा हो गया हुआ है कि जो हक कहने वाला है, जो यानी कि तौहीद की बात कहने वाला है, जो शिर्क से रोकने वाला है, जो बिदअतों से रोकने वाला है, उसको दिन दहाड़े जो है मारा जा रहा है। यानी कि मैं रिसेंटली कोई जो है एक डॉक्यूमेंट्री कुछ इस तरीके से थी जहां पर जो है जो यानी कि हमारे उल्मा इकराम जो है जिनको रिसेंटली कुछ सालों में जो है दिन दहाड़े उनको शहीद किया गया, तो उन लोग उसकी जो है मैं कुछ एक क्लिप देख रही थी, तो वहां पर मुसलसल जो है उल्मा इकराम को जो है दिन दहाड़े शहीद किया जा रहा इस बिना पर कि वो जो है हक बोलने वाले हैं, वो ये कहने वाले हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी है, खातिमुन नबीन है, उनके पास जो उनके ऊपर जो है जो नबूवत है वो खत्म हो गई, तो उसके ऊपर उनको मारा जा रहा है। या फिर कोई कहने वाला है कि ये शिर्क है इससे रुक जाओ, तो उनको मार दिया जा रहा है, ये बिदअतों से रोकने वालों को जो है मार दिया जा रहा है। तो यहाँ पर देखिए कि ये अफसोस की बात है कि हमारी उम्मत सेम वही हरकत कर रही है जो बनी इसराइल जो है कर चुकी है कि माहौल का असर लेकर उसको ऐसा फॉलो कर लिए कि अपनी तालीमात को भूल गए, और फिर जब उनके सामने नबी की तालीमात आई तो उसको जो है इनकार कर दिए या उसी के जो है दुश्मन बनकर खड़े हो गए। तो यहाँ पर हमारे को ये बात का बहुत बड़ा रिमाइंडर है कि हमारे को अपनी ओरिजिनलिटी की तरफ पलटना है, हमारे को नबी करीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात की तरफ जो है हमको रुजू करने का है। तो ये बहुत बड़ा सबक था। फिर उसके बाद लूत अलैहि सलाम का जिक्र आया। लूत अलैहि सलाम के बारे में सिर्फ जो बात बताई गई वो ये है कि तमाम को जो है हलाक किया गया सिवाय उनकी यानी कि उनके घर वालों को जो है बचा लिया गया, पर उनके घर वालों में से उनकी बीवी जो है हलाक होने वालों में से थी, और फिर जो है डेड सी को जो है अल्लाह ताला ने मिसाल बना दिया। ये दो चीजें जो है लूत अलैहि सलाम के वाकये में यहाँ पर जिक्र है। तो अब देखिए कि इसमें जो है ये जो इससे जो हमारे को जो सीख लेनी है वो ये है कि रिलेशंस जो है मैटर नहीं करते, आपकी खुद की जो फिक्र है, आपके खुद का जो अकीदा है, आपके खुद के जो आमाल है, वो चीज से आखिरत में निजात है। आप किसकी बीवी है, आप किसकी बेटी है, आप कौन से खानदान से है, आप कौन से नसब से है, आप कौन से नस्ल से है, ये क्यामत के दिन नहीं देखा जाएगा, बल्कि सिर्फ देखने वाली जो चीज रहेगी वो इंसान के आमाल रहेंगे और इंसान का जो है ईमान रहेगा। ये अल्लाह ताला ने देखा, अल्लाह ताला यहाँ पर सिखा रहे हैं, यही अल्लाह ताला देखेंगे। और दूसरी चीज ये है कि जितनी भी इबरतनाक चीजें हमारे अतराफ मौजूद है उससे हमारे को इबरत लेना है और अल्लाह ताला की तरफ से जो है अल्लाह ताला की तरफ पलटना है, इससे पहले के पहले कि अल्लाह ताला हमारा भी वो हाल कर दे। जब अल्लाह ताला ने उनका वो हाल किया था और वो भी अल्लाह के बंदे थे, उनको भी अल्लाह ताला ने जो है अपने हाथ से ही बनाया था, वो भी आदम अलैहिस्सलाम की औलाद थे, तो फिर उनके साथ वो मामला हुआ और हमारे साथ वो मामला नहीं होगा, ये किस बिना पर हम लोगों ने ऐसा समझ लिया? अगर हमारे आमाल वैसे रहेंगे जो पहले के कौम के आमाल थे, जो हलाक होने वाली कौमों के आमाल थे, अगर उनके जैसे आमाल हमारे रहेंगे, अगर हम जो है तौहीद पर अमल नहीं करेंगे और लूत अलैहिस्सलाम की जो बेहयाई जो वहां पर उनके जमाने में आम थी, अगर वो बेहयाई जो आज आम हो रही, इनफैक्ट लीगलाइज हो जा रही, इनफैक्ट उसके ऊपर जो है लॉज निकल जा रहे और हर जगह जो है उसको प्रमोट किया जा रहा, उसको एड्स में प्रमोट किया जा रहा, फिल्म्स में प्रमोट किया जा रहा, मीडिया में प्रमोट किया जा रहा, इनफैक्ट उसके ऊपर जो है लड़ाई हो रही, उसके यानी कि उसके लिए प्रोटेस्ट हो रहा, उसके लिए जो है लोग जो है रास्तों पर निकल आ रहे और उसके यानी कि उसके फेवर में जो है लोग मीडिया पर न्यूज में चैनल्स में जो है उसके ऊपर बात हो रही, तो अब सोचने की जो है यानी कि बात है कि इसको इतना ज्यादा जायज और लीगलाइज किया जा रहा, यहाँ तक के कुछ जो है स्कूल्स में इसकी तालीमात दी जा रही।
तो कितनी खतरनाक बात है। देखिए वेस्टर्न कंट्रीज में, जैसा हमारे ही स्टूडेंट्स में से जो है एक ने जो है मुझे उससे रिलेटेड जो है काफी चीजें बताए थे कि जो है स्कूल में लीगलाइज किया जा रहा, एजुकेशन दिया जा रहा, और फिर जहां जहां पर जैसा बच्चों का जो है यानी कि सामना होता है, जैसा कोई जो है प्लेइंग एरियाज है, जैसा सैलून्स है, हेयर कट के लिए बच्चे जाते हैं, तो वहां पर जो मैगजीन्स रखे जा रहे वो उसमें जो है उसको लीगलाइज किया जा रहा, प्रमोट किया जा रहा, या अच्छी चीज करके जो है बताया जा रहा, और बताया जा रहा कि देखो तुम खुद अपने आप को जो है क्या है, यानी कि अल्लाह ताला तुमको क्या बनाए वो मत देखो, तुम्हारा क्या फितरत है, तुम्हारी क्या सोच है, तुम वो देखकर जो है तुम अपने हिसाब से जो है यू आर फ्री टू डिसाइड कि तुम क्या है, नाउस बिल्ला नाउस बिल्ला। तो ये तमाम जो है, और कार्टून्स में तक, मेरी बहनों कार्टून्स में तक ये चीजों के बारे में जो है बताया जा रहा, और फिर इसको जो है बच्चों के जहनों में इतना यानी कि मीठा शरबत बनाकर जो है पिलाया जा रहा है कि उनको दिख रहा कि ये बहुत ही सही चीज है और ये बहुत ही अच्छी चीज है। तो नाउस बिल्ला, अल्लाह माफ करे, अल्लाह ताला हम सबकी हिफाजत फरमाए ये तमाम चीजों से, कि इससे जो है हमारे को बचना है और हमारी जो है जनरेशन को इससे बचाना है, जिसकी वजह से लूत अलैहि सलाम की कौम के साथ बदतरीन तरीके का जो है अजाब आया, वो अजाब से जो है हमको बचना है। तो ये तमाम चीजों से जो है माँ को बचने का है। उसके बाद जो है यूनुस अलैहि सलाम का जो है जिक्र हम देखिए आखिरी में, और यूनुस अलैहि सलाम के बारे में जो है माँ को, मतलब यूनुस अलैहि सलाम का और इब्राहिम अलैहि सलाम का काफी डिटेल में था ना, तो उसमें जो है हमारे को काफी जो है इसके अंदर बातें हम सीखे कि जो है किस तरीके से यूनुस अलैहि सलाम से छोटी सी बहसते बशर, बहसते इंसान, एक छोटी सी गलती हो गई, पर क्योंकि उनका पोजीशन बहुत बड़ा था, ठीक है, उनका पोजीशन बहुत बड़ा था, तो पोजीशन जब बड़ा होता है तो उसमें छोटी सी चूक भी बहुत बड़ी मानी जाती, ये समझने की जरूरत है। जब पोजीशन बड़ा होता है तो चूक भी बहुत बड़ी मानी जाती, छोटी सी गलती भी बहुत बड़ी मानी जाती, ठीक है। और दूसरा क्या है कि जिम्मेदारी से पीछे हटना, जिम्मेदारी से भागना, ओके। तो ये तमाम चीजें जो है अल्लाह ताला यहाँ पर बता रहे कि इवन तुम भी जो है उम्मत वसत हो, तुमको भी अल्लाह ताला ने खैर उम्मत बनाया है, तुम कुरान के स्टूडेंट हो, तो तुम्हारी भी जो है बहुत बड़ी जिम्मेदारी, तुम्हारी भी बहुत बड़ी अल्लाह ताला ने उम्मत वसत यानी कि बहुत ऊंचा पोजिशन अल्लाह ताला ने हमको अता फरमाया है। अब ये इतनी बड़ी जब जिम्मेदारी हमको मिली, ये इतना बड़ा टाइटल मिला, तो उसके बाद फिर छोटी सी गलती भी बड़ी चूक मानी जाएगी, छोटी सी गलती भी जो है बड़ी गलती जो है मानी जाएगी, और फिर हमको जिम्मेदारी से भागना नहीं है, कोई रास्ता नहीं है इनफैक्ट जिम्मेदारी से भागने का। अगर हम ये समझेंगे कि भाई ये हम नहीं कर सकते, तो यहाँ पर करना ही करना है, क्योंकि अल्लाह ताला ये हमारे एंटाइटल कर दिए, इससे हमारे को ये जिम्मेदारी निभाना ही निभाना है। अब दूसरा है उम्मत की बड़ी यानी कि ऑन इन होल अगर हम देखेंगे तो उम्मत वसत और खैर उम्मत है का हिस्सा है हम, ठीक है। और दूसरा जो है अगर हम जो है इंडिविजुअल बेसिस पे देखेंगे तो वी आर स्टूडेंट ऑफ कुरान, मैं और आप क्या है, स्टूडेंट ऑफ कुरान है, तो ये भी एक बहुत बड़ी हमारे ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो यहाँ पर भी ये जिम्मेदारी से हमको नहीं भागने का है, इसकी पढ़ाई से, इसकी जो है क्लासेस से, इसकी जो है चीजों से, जो है एग्जाम्स है, टेस्ट है, आप जो भी इससे जो है रिलेटेड है, तो हमको ये नहीं, क्योंकि भागने का कोई रास्ता नहीं है, अगर करेंगे तो निजात है, नहीं करेंगे तो खत्म हलाकत। अब देखिए कि किस तरीके से पकड़ हुई के सीधा जो है मछली के पेट में चले गए, वहां पर गिल्टी जो है फील करे, वहां पर तौबा करे, तो यानी कि दुनिया में भी पकड़ हमारी जो है हो सकती है, आखिरत में तो जो भी है। अगर उम्मत वसत की जिम्मेदारी नहीं करेंगे, बीइंग अ स्टूडेंट कुरान स्टूडेंट, अगर हम जिम्मेदारी को कंप्लीट नहीं करेंगे, तो फिर अल्लाह ताला जो है यहाँ पर दुनिया में भी हमारी पकड़ कर सकता है, ठीक है। और फिर उसके बाद जो है अगर ठीक है एहसास हो गया, तौबा कर लिए, ठीक है, तो अल्लाह ताला फिर उसको कबूल भी करेगा डेफिनेटली इंशाल्लाह। तो अल्लाह ताला वो भी बता रहे कि हाँ ठीक है, अगर तुम्हारा एहसास हो गया, उम्मत वसत है, तुम खैर उम्मत है, उसकी जिम्मेदारी अब तक नहीं निभा रहे थे, ठीक है, कुरान के स्टूडेंट होने के नाते जो है जिस तरीके से, जैसा फॉर एग्जाम्पल के तौर पे मैं बता दूं कि भाई क्लास हमारी जैसा स्टार्ट होती है, जैसा एंड होती है, तो वो टाइम पर जो है मौजूद रहना, और फिर दूसरा ये है कि उसके एग्जाम्स जो है अटेंड करना, उसके जो है टेस्टों को जो है अटेंड करना, उसके नोट्स बनाना, ठीक है, उसको सीरियस लेना। अब हम किस तरीके से पढ़ते हैं, जैसा फॉर एग्जाम्पल अगर हम जो है जैसा फहमे कुरान से आप लोग जुड़े हुए हैं, आप लोग इसके अलावा कहीं और भी जुड़े हुए हो सकते हैं, तो फहमे कुरान से जैसा जुड़े हुए हैं, तो हम इसको क्या करते हैं कि भाई
अक्सर ख्याल ये आता है माशाल्लाह से, काफी बाज स्टूडेंट्स तो मेरे बहुत ही प्यारे और बहुत ही सिंसियर और डिवोटेड है, पर अक्सर जो है ये ख्याल आता है कि भाई ये ऑप्शनल चीज है, ठीक है कभी अटेंड कर लिए नहीं अटेंड कर लिए तो ओके नो प्रॉब्लम, कभी लिख लिए कभी नहीं लिख लिए, कुछ नोट छूट गए, अरे वो बीच में जो है वहां पर जो है ना सूरे कहफ के पास तक मैं लिखी थी पर उसके बाद से जो है नोट्स बनाना मेरा मिस हो गया, ठीक है वो सूरे तक मैं सुनी थी पर उसके बाद जो है अटेंड करना जो है मेरा मिस हो गया, उसके बाद मैं रेगुलर नहीं रह रहा, पहले बड़ी रेगुलर थी मैं, अब जो है रेगुलर मैं नहीं रह सकती हूँ, ठीक है पहले टेस्ट दिया करती थी अब नहीं दे सक रही हूँ, पहले जो है वीकली टेस्ट दिया करती, क्योंकि अभी जो है रिजल्ट सामने है ना, कि जो पहले माशाल्लाह से आप लोगों का जैसा रेस्पॉन्स था और आप लोग जिस तरीके से टेस्ट और वीकली टेस्ट और फ्लैश क्विजेस अटेम्प्ट कर रहे थे, जितने रिप्लाईज जो है मिलते थे तो वो पूरे जो है नंबर हमारे पास मौजूद है, पर वो रिस्पॉन्सिबिलिटी अब जो है यानी कि उसमें जो है कमी आ रही, तो फिर जो है ये अल्लाह ताला यहाँ पर बता रहे कि देखो कुरान से भाग कर कहाँ जाते, भागने का कोई रास्ता ही नहीं है, और फिर डेफिनेटली उसकी फिर पकड़ भी है, और फिर अल्लाह ताला और अल्लाह ताला बता रहे कि ये चीज को ये रिस्पॉन्सिबिलिटी को ऑप्शनल नहीं समझना, आज अगर मैं ये समझूंगी कि ये जो कुरान की क्लासेस है मेरे लिए ऑप्शनल है, कभी दिल बोला तो ले लूंगी कभी दिल बोला तो नहीं लूंगी, तो ये नहीं है, मेरा और अल्लाह ताला का ये मामला है, ठीक है मैं अब यहाँ पर अल्लाह ताला की जो है यानी कि सर्विस में हूँ, मैं अल्लाह ताला की जो है जैसा फॉर एग्जांपल जैसा जॉब में आपका एक कमिटमेंट होता है, मैं अल्लाह ताला से एक कमिटमेंट में हूँ, अगर मैं इसके अंदर कमी करूंगी और मैं ये नहीं लूंगी तो यहाँ पर मैं अल्लाह ताला की जो दीवी जो ड्यूटी है जॉब है अल्लाह अकबर बहुत बड़ी बात है ये, तो वो जॉब में जो है कमी करने के बराबर रहेगा और मैं वहां पर जो है मुकल्लिफ हूँ, मैं वहां पर जो है जवाब दे, ये एहसास के साथ अगर हम जो है दीन का काम करेंगे और खैर उम्मत की जिम्मेदारी अपने ऊपर लेंगे तो फिर हम जो है दुनिया की और आखिरत की पकड़ से बचेंगे, फिर उसके अलावा भी इंसान होने के नाते कमी हो जाती है कोताही हो जाती है, तो उसके बाद अगर हम जो है अगर अल्लाह ताला से तौबा करेंगे, ला इलाहा इल्ला अंता सुभानका इन्नी कुंतु मिनल ज़ालिमीन बोलेंगे और दिल के साथ नदामत के साथ एहसास के साथ जो है हम बोलेंगे तो फिर अल्लाह ताला जो है हमको माफ भी करेगा और इनफैक्ट हमको फिर वापस से बेहतर पोजीशन पे अल्लाह ताला जो है अता करेगा, क्योंकि यूनुस अलैहिस्सलाम के बारे में 1 लाख कौम की तरफ भेजा गया, अब देखिए कि यहाँ पर कुरान में अगर आप नोट करेंगे तो तैदाद जो है कहीं पर भी नहीं है, राइट तैदाद जो है हर चीज की कहीं भी नहीं दी हुई रहती कि ये कौम की जो है इतनी जो है तैदाद थी, इनका इतने जो है यानी कि जो है लोग थे, ठीक है जैसे मूसा अलैहिस्सलाम की बनी इसराइल की थी जो है उन्होंने इतने थे, या फिर जो है जंगे बदर में उन्होंने इतने थे, ये सीरत में हमको मिलता है, पर कुरान में जो है तैदाद का बहुत कम जिक्र है, पर बहुत कम है, पर यहाँ पर तैदाद का जिक्र अल्लाह ताला क्यों बता रहे, यानी कि ये बता रहे कि पहले से बनिस्बत और अच्छी कौम की तरफ अल्लाह ताला यानी कि ज्यादा जो है कौम बड़ी कौम की तरफ अल्लाह ताला ने उनको नवाजा और उनकी तौबा अल्लाह ताला इस खूबसूरती के साथ जो है उनको अल्लाह ताला ने कबूल फरमाया और अल्लाह ताला जो है उनको किस तरीके से प्रोटेक्ट भी किया, बेल का उनके लिए जो है इंतजाम किया, ये तमाम चीजें जो है अल्लाह ताला यहाँ पर हमारे लिए बहुत बड़ा इसके अंदर जो है सबक है। अच्छा ठीक है, इसके अंदर जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा और मुशरिकीन मक्का के लिए भी था कि अगर तुम भी माफी मांगकर अल्लाह ताला की तरफ जो है पलटोगे तो अल्लाह ताला जो है तुमको बेहतर जो है कौम में जो है अल्लाह ताला तब्दील करेगा, और फिर क्या है कि अच्छा एक आखिरी बात ये थी कि जिस तरीके से जो यूनुस अलैहिस्सलाम की जो कौम थी उसके उनके कौम के अंदर भी जो है हमारे कौम के अमल से भी जो है हमारे लिए बहुत बड़ा सबक है, ठीक है ये था कि यूनुस अलैहिस्सलाम के चले जाने के बाद उनकी कौम ने तौबा की, राइट उनकी कौम ने तौबा की और ये वाहिद कौम है जिसकी अजाब के आसार शुरू हो जाने के बाद उनकी तौबा कबूल, ये एक वाहिद कौम है जिसकी तौबा आसार शुरू होने के बाद जो है कबूल की गई, वरना आसार आने के बाद किसी की तौबा जो है कबूल नहीं करते, पर क्योंकि वहां पर नबी मौजूद नहीं थे हुज्जत तमाम नहीं हुई थी उनके ऊपर तो फिर अल्लाह ताला ने अजाब टाल दिया, तो अब हमारे लिए भी ये जो है बहुत बड़ा सबक है कि कुछ जो है खताएं ऐसी होती है जो कौमी सतह पर होती है, यानी कि पूरी कौम की कौम उसमें मुबतला है, ठीक है जैसा आज जो है अगर हम देखेंगे ना बेहयाई और फहश और बुराई और मोबाइल का फितना और उसके अंदर इंडल्ज हो जाना, वक्त का इतना जाया करना, अल्लाह ताला का वक्त इतना कीमती इतनी बड़ी नेमत अल्लाह ताला ने हमको दी है, जो वक्त को हमारे को बीना खैर उम्मत हमारे को उसको जो है अल्लाह ताला की राह में इस्तेमाल करना है, अल्लाह ताला वो रिसोर्स दिया हुआ है, जैसा होता ना
कि अगर आप जो है कहीं पर जो है जॉब के लिए अपॉइंट किए जाते हैं, तो सामने जो आपके जो कंपनी होती है, कंपनी वाले आपको कुछ चीजें देते हैं, जैसा फॉर एग्जांपल अगर कोई कंप्यूटर इंजीनियर है तो उसको जो है कंप्यूटर जो है या फिर लैपटॉप जो है दिया जाता है, राइट, लैपटॉप दिया जाता है आपको, जो है एक स्पेस एरिया दिया जाता है जहां पर आप बैठ कर सुकून से जो है काम कर सकते हैं। पर अगर आप वो लैपटॉप को जो है अपने गलत चीजों में इस्तेमाल करना शुरू कर दें तो क्या कंपनी आपको नहीं पूछेगी? तो उसी तरीके से खैर उम्मत के जो है बहसियत खैर उम्मत, अल्लाह ताला ने हमको एक वक्त का रिसोर्स दिया हुआ है, ये रिसोर्स को हमको इस्तेमाल करना है अल्लाह ताला की राह में, उसी को जो है पलटाना है अल्लाह ताला की तरफ। अब ये वक्त को जो है हम बेकार करते जा रहे हैं, बेकार करते जा रहे हैं, और समझ रहे हैं हमारा वक्त है, हमारी मर्जी है, हम जो चाहें वो कर ले। तो अब यहाँ पर ये चीजों की पूछ है, ये जवानी की पूछ है, ये सेहत की पूछ है, क्यों है? आप सोच के देखिए, आप क्यों है? अल्लाह ताला बोले कि तुम्हारे को एक मकसद के साथ दुनिया में भेजे, तुमको खलीफा बना के दुनिया में भेजे, तुम्हारे को जो है इस्लाम को कायम करने के लिए दुनिया में भेजे, तुम्हारे जो है खैर उम्मत बनकर कुरान को दूसरों तक पहुंचाने के लिए दुनिया में भेजे, और साथ में तुम्हारे सेहत दिए, तुम्हारे वक्त दिए, तुम्हारे सलाहियत दिए, और तुम्हारे जो है जिंदगी दिए, और तमाम चीजें अल्लाह ताला ने तुमको माल और दौलत से नवाजा, और तुम्हारे जो है दुनिया में जो भी चीजों की जरूरत है, और तुम उसको जो है मेरा है मेरी मर्जी और अपना माल समझ के जो है जैसा बोले वैसा इस्तेमाल करे, तो क्या अल्लाह ताला उसके ऊपर पकड़ नहीं करेंगे? क्या अल्लाह ताला उसके ऊपर पूछेंगे नहीं? तो अब जब कौमी सतह पर जब जो है बुराई होती है तो फिर कौमी सतह पर पकड़ भी होती है। अब आज जो हम कोविड से जो हम यानी कि जो कोविड अटैक हम लोगों के ऊपर जो है चारों तरफ से हो रहा है, आज जो हम उसमें मुब्तिला है, इतनी वबाई जो बीमारी है, अपनों को खो दे रहे लोगों लोग जो है अपने हाथों से जो है अपने चले जा रहे, तो यहाँ पर हमको सोचना है कि ये कौमी सतह पर यानी कि पूरी पूरी दुनिया की सतह पर ये बीमारी हुई। देखिए कोई एक एरिया पे नहीं है, कोई एक जो है पर्टिकुलर जगह पर नहीं है, बल्कि पूरे जो है दुनिया पर ये जब यानी कि अल्लाह ताला की मार जब पड़ी हुई है, तो फिर इसका मतलब ये है कि पूरी कौम पूरी दुनिया मिलकर जो है जो बर्बादी के आमाल कर रही है, इसीलिए बर्बादी की तरफ जा रही है। तो अल्लाह ताला की तरफ से एक बहुत बड़ा हमारे लिए रिमाइंडर है। तो अब इसका जो है सलूशन ये है कि जैसा कौम यूनुस ने पूरे मिलकर जो है अल्लाह ताला के सामने जो है तौबा की थी, वहां जो है वो लोग पूरे निकले, बच्चे बड़े बूढ़े सबको जो है वो लेकर निकले, और दुआ करे और माफी मांगे और इस्तग़फार करे और अल्लाह ताला से जो है दुआएं करे, तो फिर उसके बाद अल्लाह ताला ने उनकी दुहाई को सुना, उनकी दुआओं को अल्लाह ताला ने सुना। तो उसके वाकयात हम लोगों ने पढ़ा है, और उसके जो उसके जरिए से जो हमको सीख मिली है, और उसके जो असबाक है अल्लाह ताला वो तमाम असबाक को समझने वाला और उसको अपनी जिंदगी में जो है दाखिल करने वाला बना दे, हमको अल्लाह ताला तेरी तरफ रुजू करने वाला बना दे, तुझसे ही दुआएं मांगने वाला बना दे, अपनी जिम्मेदारी को पूरा करने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह ताला हमको इब्राहिम अलैहिस्सलाम की तरह कल्बे सलीम अता फरमा। अल्लाह ताला तौहीद पर अमल करने वाला, शिर्क से बचने वाला बना दे, और अपने माहौल को भी शिर्क की गंदगियों से, बिदत की गंदगियों से पाक करने की तौफीक अता फरमा दे। अल्लाह ताला हमारी जो जिम्मेदारी है उसमें जो भी हमारी तरफ से कमी और कोताही है, अल्लाह ताला हमारी वो कमी और कोताही को तो अपने फजल और करम से अल्लाह ताला तो माफ फरमा दे। बेशक अल्लाह ताला हम खताकार है, बेशक हम खताकार है, तमाम ऐब से पाक सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला तेरी जात है। या इलाहा आलमीन, तो हमको इस्तेखामत नसीब फरमा, जिंदगी की जितनी तमाम नेमतें अल्लाह ताला तूने हमको अता फरमाई हैं, वो तमाम रिसोर्सेस को अल्लाह ताला तेरी राह में इस्तेमाल करने की तौफीक अता फरमा दे। या इलाहा आलमीन, जो माहौल में जो माशरे में जो बुराई फैली हुई है अल्लाह ताला, वो तमाम बुराइयों को, बेहयाई को और गंदगियों का अल्लाह ताला तू दूर फरमा दे। अल्लाह ताला हम उससे बरात का इजहार करते हैं, और अल्लाह ताला हम वो गंदगियों को साफ करने में अल्लाह ताला हम अपनी तरफ से छोटा छोटा कंट्रीब्यूशन कर रहे हैं, अल्लाह ताला हमारे वो कंट्रीब्यूशन को अल्लाह ताला तो कबूल फरमा दे। और जितना काम करना चाहिए अल्लाह ताला डेफिनेटली हम उतना काम नहीं कर रहे, अल्लाह ताला वो जो हमारी तरफ से कमी हो रही है अल्लाह ताला उसको तो माफ फरमा दे, और हमको तौफीक अता फरमा के हम इसके ऊपर इस्तेखामत से जम कर रहे हैं, और वो जो कमी है अल्लाह ताला उसको पूरी करने की तौफीक अता फरमा दे। अल्लाह ताला जो तू हमारे आमाल की वजह से जो नाराज है अल्लाह ताला, तू अल्लाह ताला हम तेरे से तेरी रहमत का सवाल करते हैं और तेरी नाराजगी से अल्लाह ताला पना चाहते हैं। अल्लाह ताला तू तमाम बीमारियों को, मुसीबतों को, परेशानियों को अल्लाह ताला तू दूर कर दे, और ये जो वबा और बीमारी में जो हम सब लपटे हुए हैं अल्लाह ताला तू से हमारी हिफाजत फरमा,
हमारे बड़ों की अल्लाह ताला तो, हमारे वालिदैन और हमारे बड़े बुजुर्गों की अल्लाह तो हिफाजत फरमा, हमारे बच्चे औलादों की अल्लाह ताला तो हिफाजत फरमा और हमारी हिफाजत फरमा दे। या इलाहल आलमीन, जो बीमार है अल्लाह ताला उनको सेहत कामिला वाजिला अता फरमा, जो हर हाल जो भी हाल में है और परेशान है और तकलीफों में, अल्लाह ताला उनकी तकलीफों को, परेशानियों को और उनके कर्जों को अल्लाह ताला तो दूर फरमा दे। हमारे बच्चियों के अल्लाह ताला नेक सवाले जोड़ों का इंतजाम कर दे। अल्लाह ताला तमाम जो मरहूम है अल्लाह ताला उनकी मरहूमीन की मगफिरत फरमा दे। अल्लाह ताला हमको उनके लिए जो है सवाबे जारिया की तौफीक अता फरमा दे। अल्लाह ताला तो हमारे औलाद को नेक सवाले बना दे और माशरे की तमाम गंदगियों से हमारी औलाद को अल्लाह ताला तो महफूज रख। या इलाहल आलमीन, हम अपनी तरफ से तरबियत की कोशिश कर रहे हैं, हम अपनी तरफ से दुआएं कर रहे हैं, हम अपनी तरफ से उनके लिए एक बेहतरीन रोल मॉडल बनने की कोशिश कर रहे हैं। अल्लाह ताला पर तौफीक और हिदायत देने वाली जात तेरी है। अल्लाह ताला तू दिलों को फेरने वाला है। हमारी औलाद को इस्लाम की तरफ अल्लाह ताला तू फेर दे और अल्लाह ताला जो नेमतें तूने अता की है उसकी कदर करने की तौफीक अता फरमा दे। आमीन सुमा आमीन। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। रब्बना ला तुज़िग़ कुलूबना बाद इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वहाब। रब्बना अग़फिर ली व लिवालिदैय्या व लिल्मुअ्मिनीना यौम यक़ूमुल हिसाब। रब्बि इरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा। या मुक़ल्लिबल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक। ربي حبلي من الصالحين آمين يا رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.